हेलो दोस्तों, मैं त्रिलोकी प्रजापति एक बार फिर से आप सभी का राज फार्मेसी में स्वागत है। आज हम आप सभी को एस्कोरियल एलियस ड्रॉप के बारे में बताएंगे, जो आप सभी लोग देख सकते हैं। इसका फार्मूले की बात करें तो यह लिवोसल्बूटामॉल सल्फेट एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड एस गुआफेंसिन ओरल ड्रॉप है। इसका उपयोग 0 से लेकर 1 साल तक के बच्चों में प्रयोग किया जाता है। यह सर्दी जुकाम खांसी में उपयोग किया जाता है। यह ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल लिमिटेड कंपनी बनाता है। इसका एमआरपी की बात करें तो यह 86 रुपये में हमें आसानी से कहीं भी मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध हो जाता है। यह बहुत ही अच्छा ड्रॉप है। यह डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही ले। धन्यवाद दोस्तों।